हेलो फ्रेंड एंड वेलकम टू माय चैनल। आज हम लोग एक मॉस्किटो बैट का प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। इस बैट में प्रॉब्लम आया है, एलईडी नहीं जल रही है और कोई पावर सप्लाई भी नहीं हो रही है। क्या प्रॉब्लम आया है अभी ये हम लोग खोल के देखेंगे। यह आप देख सकते हैं, बैटरी से सर्किट बोर्ड का कनेक्शन एक नहीं है, वो सोल्डरिंग करना पड़ेगा। मेनली ट्रांजिस्टर और ट्रांसफार्मर का प्रॉब्लम होता है, तो यहाँ पर तो सिर्फ बैटरी का कनेक्शन टूट गया है, तो ये जल्दी से हो जाएगा। हम एक बार देख लेते हैं बैटरी का कनेक्शन करके यहाँ पर लाइन आता है क्या नहीं है। हाँ, बैटरी से कनेक्शन करने के बाद ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अभी पूरी तरह काम कर रहा है और कोई प्रॉब्लम नहीं होगा।
थैंक यू मेरे वीडियो देखने के लिए, और वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर दीजिएगा, और चैनल में नए आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा।